गाइस व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो आज मेरी फर्स्ट वीडियो है, मैं बहुत एक्साइटिंग हूँ। तो क्या होएगा, तो मैं आज बताऊंगा हाउ टू हैक सबवे सफर इन फोन। तो पहले हमें क्रोम पे जाना है, फिर हमने ये खोलनी है वेबसाइट और हमने लिखना है हैप्पी मोड। ये मैंने पहले सर्च किया हुआ था हैप्पी मोड। अभी इस पर क्लिक करना है, अभी डाउनलोड पे ला देना, फिर डाउनलोड कर देना। नीचे आएगा डाउनलोड। जब ये डाउनलोड हो रहा है, जब ये पूरा हो जाएगा तो ये फुल डाउनलोड हो जाएगा। तब तक के लिए वेट करो। तो गाइस ये होने वाला ही, बस ये यस हो गया तो हम ओपन कर सकते हैं। और ओपन करने के बाद इंस्टॉल पे बटन दबाना है। जब ये इसकी लोडिंग फुल हो जाएगी तो इंस्टॉल पे अपने आप ही आ जाएगा। अभी हमने यहाँ पे देखना है तो इस पे क्लिक करना है। अभी ये ऑन होएगा, नो वायरस नो, आपको पता ही है ये होने वाला है। स्किप करते हैं इसको और यहाँ पे हम सबवे सफर करते हैं डाउनलोड। तो गाइस मैं सबवे सफर निकाली और उस पर क्लिक करना है। और जो मैं पहले से ही इतना मोड लगा सकते हैं, बट सबसे बेस्ट मोड हमें पहले से ही आता है, और उस पर डाउनलोड पे लगा देना, फिर कंटिन्यू कर देना। अभी ये थोड़ी देर बाद होएगा। इंस्टॉल स्टॉप इंस्टॉलिंग। सेटिंग पे जाओ, सेटिंग में अलाउ करना है, बैक जाना है, फिर इंस्टॉल करना है। मैंने पहले से इंस्टॉल करके अनइंस्टॉल किया है, तो भी मुझे ज़्यादा देर नहीं लगी। आपको थोड़ी ज़्यादा देर लगेगी। हो जाए इंस्टॉल। तो गाइस मेरी फाइनली इंस्टॉल हो गई है। तो ये रही मेरी गेम। तो मैं इस फोल्डर में डाल देता हूँ, हैप्पी मोड को भी इस फोल्डर में डाल देता हूँ। अभी देखते हैं ये हैक कैसे होती है। तो इंतज़ार करो इस खुलने का। तो गाइस ये खुल गई है और मेरी एज लिखनी है इसमें, तो मेरी एज डाल देता हूँ। ओके यस। अब ये इंस्टॉल, पहले कम करो, पहले हम ऐसे आउट हो जाएंगे। चलो व्हाट द हेक यार, चलो पहले हमें खेलनी पड़ेगी, हम खेल लेते हैं। नो प्रॉब्लम भाई, हम इसके प्रो हैं भाई, सीरियसली यार क्या है यार, आपको दिखा नहीं सकता यार सीरियसली। चलो अब आउट हो जाते हैं। स्केटबोर्ड भाई आउट हो गया, आउट हो जाना भाई प्लीज यार। तो फाइनली ये आउट हो चुका है और मेरा हाउस स्कोर बन गया है। तो गाइस आप देख सकते हो कि मेरे पास कितनी चीजें हैं भाई, कितनी ज़्यादा भाई। ये देखो, मैं कोई भी कैरेक्टर ले लूँ, लाइक दिस, ले लिया भाई। क्या चुटकियों का काम हो गया यार। ये देखो, सबसे महंगा कैरेक्टर हमने ले लिया। तो गाइस हम इसको भी खरीद सकते हैं, स्केटबोर्ड में मेरा फेवरेट स्केटबोर्ड तो यही है, एक ये है। तो इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और हमारे पास अनलिमिटेड थिंग, सब कुछ अनलिमिटेड भाई सब कुछ अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड। देखो मैं जितने मर्जी स्केटबोर्ड यूज़ करूँ, जितने मर्जी मैं यूज़ करूँ, ये कुछ नहीं ख़त्म होएगा, कुछ भी नहीं। तो गाइस सॉरी, थोड़ी डिस्टर्बेंस हो गई थी, बट यही है बस। तब तक के लिए बाय।